अभी मैं इस मशीन का लंबाई और चौड़ाई आपको बताता हूँ, ठीक है, ताकि पहले से आपको पता हो, ठीक है। यहाँ से मैंने इसको लिया जनाब यहाँ तक, ठीक है। इसका कोई 8 इंच इसकी लंबाई है। अगर सेंटीमीटर में हम बात करें तो इसकी जनाब सेंटीमीटर में 21 सेंटीमीटर इसकी लंबाई है, ठीक है। अगर हम इसका नाप इस तरह के लें तो ये कोई 2.5 इंच से थोड़ा ज़्यादा है, ठीक है, 2.5 इंच से थोड़ा ज़्यादा है, ठीक है, आप देख सकते हैं। बस ये इसका साइज़ है।